नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ शावली और मैं आज फिर से आई हूँ आप लोगों के लिए और एक टिप लेके। देखिए, अभी चल रहा है पूरा बरसात का मौसम और ऊपर से गर्मी भी है। बरसात और गर्मी दो डेंजरस कॉम्बिनेशन हो जाता है बच्चों के लिए। इस टाइम में बच्चों का बहुत ज़्यादा कफ, ड्राई कफ, सर्दी, खांसी ये सब लगा ही रहता है। मैं नई मम्मी बनी हूँ, मेरी बच्ची अभी 8 मंथ्स की है। तो मुझे इस बार पता चला कि इस सीज़न में बच्चों का क्या क्या प्रॉब्लम होता है और उन लोगों को फीवर, कफ, खांसी, सर्दी ये सब लगा रहता है। तो आज ये टिप में मैं वही आप लोगों को बताऊंगी, शेयर करूंगी कि कैसे ऐसे सीज़न में आप बच्चों को कफ या होने से रोक सकते हैं, अगर प्रिकॉशंस ले सकते हैं। और अगर उसको भारी कफ हुआ है तो आप ये सब घरेलू नुस्खा रेमेडी आप यूज़ करके देख सकते हैं। मैंने अपने बच्चे के ऊपर ये यूज़ किया है और मुझे बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है। हालांकि इस सीज़न में मेरे बच्चे को 2 बार एकदम भयानक सा कफ होके गया है। सर्दी उसका कम होता है क्योंकि मैं हमेशा नेज़ल ड्रॉप्स यूज़ करती हूँ। अगर उसका सर्दी होता भी है, ड्रॉप यूज़ करने के बाद वो धीरे धीरे वो नाक से बहना स्टार्ट होता है और उसको रिलीफ मिलता है। लेकिन उसको इस बार इतना कफ हुआ है कि पहले 2-3 दिन तो हम लोग समझ नहीं पाए। हम लोग नए नए पेरेंट हैं, नहीं समझ पाए कि क्या हुआ है। 3-4 दिन के बाद जब मैंने देखा कि नोटिस किया कि मेरी बच्ची अभी ब्रेस्ट फीड भी अच्छी तरीके से नहीं कर पा रही है, तब मैंने डॉक्टर के साथ कंसल्ट किया। आप हमेशा डॉक्टर के साथ कंसल्ट कीजिए किसी भी मैटर में, बेबी के मैटर में। तो डॉक्टर लोग आपको फर्दर बता सकते हैं कि कैसे क्या करना है। जब मेरी बच्ची फीड लेना बंद कर दी, मोटा मोटी उसको प्रॉब्लम होना स्टार्ट हुआ, तब हम लोग ने डॉक्टर को दिखाया। तो डॉक्टर ने चेक करके, उसका चेस्ट चेक करके बताया कि उसको भारी कफ है। तो डॉक्टर ने दवाइयाँ दी, मैंने डॉक्टर के दवाइयाँ सब उसको खिलाया, अच्छी तरीके से उसका ख्याल रखा। बीच बीच में मैंने उसको घरेलू 2-3 नुस्खा भी उसके ऊपर ट्राई किया है, जो उसको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिला है। वहाँ पर जब हम लोग डॉक्टर दिखाने गए थे, वहाँ पर मुझे एक जेंटल लेडी मिली थी जिनका बच्चा तकरीबन 6 मंथ्स की थी। तो उन्होंने मुझे एक नुस्खा दिया है जो मेरे बच्चे के ऊपर मैंने ट्राई किया है और मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। मैं उनको थैंक यू बोलना चाहूँगी उस रेमेडी के लिए। हालांकि इसके बाद वो मुझे मिली नहीं। तो आज मैं शेयर करूंगी उसी लेडी का वही एक टिप जो मैंने अपनी बच्ची के ऊपर ट्राई किया है, उसको बहुत रिलीफ मिला है। हालांकि उसका कफ बहुत ही कम हो गया और हम लोगों को भी रिलीफ मिला, उसको बहुत रिलीफ मिला और अच्छी तरीके से फीड भी कर पाई। तो चलिए आज हम लोग देख लेते हैं वो टिप क्या है। अब देखिए, मैंने इस पेन में, ये चम्मच टाइप का कुछ पेन है, इस पे मैंने ऐसे कोकोनट ऑयल ले लिया है। आप हालांकि बच्चों के लिए ऑलिव ऑयल भी यूज कर सकते हैं। देखिए, मैंने इसको कोकोनट ऑयल ले लिया है। अभी इसके साथ में थोड़ा कर्पूर भी बोलते हैं हम इसको लेके, थोड़ा सा पोर्शन में लेके इसको हम ऐसे स्मैश कर देंगे। ये बारीक बारीक हो गया है। अब हम इसको तेल के साथ मिला देंगे। इसके पहले हम लोग गैस ऑन कर लेते हैं और इस तेल को गर्म होने के लिए बिठा देते हैं। देखिए, तेल धीरे धीरे गर्म हो रहा है। आप हाथ से ऐसे करके समझ भी सकते हैं तेल कितना गर्म हुआ है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा, आप इसके ऊपर ये कपूर को डाल दीजिए और इसको धीरे से हिलाते रहिए। और देखिए, ये भी तेल के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। थोड़ा सा आग लग सकता है क्योंकि कपूर है। आप इसको ऐसे बंद कर दीजिए। फिर इसके साथ आप थोड़ा सा बेटर लीफ यानी पान को छोटा छोटा पीसेस में मिला लीजिए और गैस बंद कर दीजिए क्योंकि ये बर्तन ऐसे भी बहुत ही गर्म हो गया है। और इसके साथ थोड़ा सा काली जीरा, देख सकते हैं आप लोग, काली जीरा भी ऐड कर दीजिए।
अभी ये तेल गरम हो गया है, हम इसको एक छोटा सा कटोरी में ले लेंगे। तो देखा आप लोगों ने दोस्तों, कैसे ये तेल बन चुका है। ये तेल हम लोग बच्चों के चेस्ट में देंगे, फिर हाथ या पैर में देंगे। हाथ और पैर में देने से ये बहुत अच्छा रिजल्ट करता है, और चेस्ट में देने से इस बच्चे का जो ड्राई कॉफ हो जाता है, जो जमा हुआ कॉफ होता है, वो धीरे धीरे निकल के आता है। आप इसको इसके चेस्ट में भी यूज कर सकते हैं, पैर के नीचे, कान के नीचे भी यूज कीजिए। हालांकि ये आप कभी भी यूज कर सकते हैं। बेस्ट होगा अगर बच्चा आपका लेटा हुआ है और सोया हुआ है, तब आप ये तेल उसके चेस्ट में और पैर के नीचे, हाथ में दे दीजिए। तो देखा आप लोगों ने दोस्तों कैसे ये तेल बन चुका है और कैसे हम इसको यूज कर सकते हैं। हालांकि आप इसको यूज कर सकते हैं बच्चे जब लेटा हुआ हो या सोया हुआ हो, तो उसके चेस्ट में अच्छे तरीके से मसाज करके दे दीजिए, उसके पैर के नीचे अच्छी तरीके से मसाज कर दीजिए, हाथ के ये पोर्शन में अच्छी तरीके से मसाज कर दीजिए, और कान के पीछे अच्छी तरह से मसाज करके लगा के रख दीजिए। तो क्या होगा, ये जो कपूर है वो धीरे धीरे उसके चेस्ट में जब लगा हुआ होगा तेल, तो धीरे धीरे वो एक गर्मी पैदा करेगा, और उसके जो कफ्स है उसको धीरे धीरे वो मेल्ट करके उसके पोटी के साथ, या वो उल्टी करेगा या पोटी के साथ वो निकल के आ जाएगा है। तो आप अपने बच्चों के ऊपर ये आजमा के देखिए। अगर आपको अच्छा रिजल्ट मिला तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, और पहले आप यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर के कंसल्ट ले लीजिए। जो बच्चों के एलर्जीज का प्रॉब्लम है, रेशेस हो जाता है, छोटे छोटे गाल में, शरीर में छोटे छोटे रेड कलर्स के पॉट्स निकल आते हैं, तो डॉक्टर के साथ कंसल्ट करके आप ये नुस्खा आजमा के देख सकते हैं। अगर आपको रिजल्ट मिले तो मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट भी कर दीजिए। तो मैं आप लोगों के लिए ऐसे छोटे छोटे नुस्खे फिर से लेके आऊँगी। तो टिल देन बाय बाय।